নমস্কার নিউজ আপনাদের স্বাগত আমি সঞ্জয় রয়েছি আপনাদের সাথে নাগরিক স্বাস্থ্য সংঘ উনিশশো সালে তৈরি একটি সমাজসেবী সংস্থা যেটা সমাজের বিভিন্ন আঙ্গিকে কাজ করলে মূলত স্বাস্থ্য নিয়ে কাজ করে চুয়াত্তর বছর ধরে নিরবিচ্ছিন্নভাবে সেবা দিয়ে আসছে মানুষকে বিশেষ করে পিছিয়ে পড়া মানুষকে এই মুহূর্তে আমরা দাঁড়িয়ে রয়েছি সংঘ নেত্রালয় যেখানে আজ বিনামূল্যে চক্ষু পরীক্ষা শিবির এবং সেই সঙ্গে চক্ষু অপারেশন শিবির নাগরিক স্বাস্থ্য সংঘ আপনারা দেখছেন যে এই যে মানুষগুলো রয়েছে এনারা ওষুধ এনাদের দেওয়া হয়ে গেছে এরপর এনারা যাবেন অপারেশন টেবিলে অর্থাৎ যেটা আপনাদের বলছিলাম যে নাগরিক স্বাস্থ্য সংঘ শুধু মুখে নয় বাস্তবে যেগুলো করে দেখায় আপনাদের দেখাচ্ছিলাম এই মানুষগুলো যাদের অপারেশন হওয়া বাকি এবার চলুন দেখাবো এমন মানুষকে যাদের অপারেশন হয়ে গেছে সেই মানুষদের যাদের অপারেশন হয়ে গেছে তাদেরকে দেখাচ্ছি আপনাদের আমি ভিডিও জার্নালিস্ট নীলাঞ্জনাকে বলবো একটু দেখাতে এনার অপারেশন হয়ে গেছে অর্থাৎ সাকসেসফুলি অপারেটেড বাই সংঘ নেত্রালয় এই মুহূর্তে আমার সঙ্গে রয়েছেন আহ এই নাগরিক স্বাস্থ্য সংঘের সঙ্গে ওতঃপ্রত ভাবে জড়িত

सौभाग्य है कि मैं आज यहाँ पर हूँ आप सबके संग एंड धन्यवाद मेरे वेलकम करने अच्छा नागरिक शास्त्र संघ साल से काम कर रहे हैं आज यहाँ पर ये जो ऑपरेशन इनका हो गया है जो लोग ऑपरेशन टेबल में जाएंगे मतलब आप तो इन लोग का साथ निस्थ रूप से आप लोग सहायता सा करते हैं यहाँ आज होके कैसा लग रहा है और किस मतलब अनुप्रेरणा से आप ये काम करते हैं आज यहाँ होके बहुत सौभाग्य लग रहा है हमें कि हम इस लायक बने कि हम किसी की मदद कर सकते हैं आज पर ये भी लग रहा है कि एक मोटिवेशन है एक बहुत बड़ी दिल में चाह है कि इसको हम सौ गुना हजार गुना दस हजार गुना बड़ा कर सके और ऐसे हम लोग भारत में ऐसे विश्व में हम लोग अपने पैर रख सके जहाँ पर किसी को कोई तकलीफ ना हो ये एक शायद एक सपना है पर जिनके पास भी आज सामर्थ्य है वो हमारा हमारा एक ये कर्तव्य बनता है कि हम इसे सही तरह भी इस्तेमाल करें खुद के लिए भी इस्तेमाल करते हैं लोग जो बहुत अच्छी बात है और उसके साथ साथ हम लोग अपने भारत देश को अपने राष्ट्र को अपने स्टेट को कैसे बेटर कर सकते हैं इस विश्व को कैसे बेटर कर सकते हैं वो हमें सोचना चाहिए और प्रेरणा हमारी इसके लिए हमारे मेरे दादाजी और मेरे बाबा जी जो मेरे दादाजी के दादाजी थे दोनों महा महान व्यक्ति जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी जो कर्मठ थे जो कर्मयोगी थे और जिन्होंने बहुत अमेजिंग कार्य किए अपनी जिंदगी में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रह चुके हैं फ्रीडम फाइटर और जितने प्रार्थना करेंगे किया, किया, हम, हम योग्य बनते रहे और लोगों की मदद करते रहे आपको ये नहीं लगता हिंद मुस्लिम का जी की आज का जेनरेशन इस काम के लिए मतलब ऐसे काम के लिए टाइम ही नहीं मिलता उन लोग को सोच भी वैसा नहीं आते हैं ज्यादातर आज का जेनरेशन का लड़का की, मतलब कुछ भी काम करना है तो इसमें लगना पड़ता है अच्छा हो बुरा हो तो मैं उस, उसके लिए किसी को ब्लेम नहीं करूंगा बट हाँ कभी कभी बहुत यंग लोगों के पास बहुत चीजें होती है जो उनको डिस्ट्रैक्ट करती है जैसे आदमी थोड़ी उम्र आती है जैसे थोड़े हम लोग मच्योर होते हैं आई थिंक अपने आप ये चीजें लोगों को करने का आई थिंक और प्रेरित होते हैं एंड जितना हम लोग ये चीजें करेंगे जितना हम लोग इसकी बातें करेंगे उतना लोगों को और उत्साह मिलेगा आज अविनाश जी जैसे बहुत, बहुत अमेजिंग लोग हैं जो संकट चलाते हैं जैसे अपने कहा नागरिक स्वास्थ्य संघ चलाते हैं जो इतना अच्छा काम कर रहे हैं तो जितना हम जैसे आप जैसे अच्छे लोग जितना बात करेंगे इसके बारे में लोग उस, उसको देखते हैं उससे प्रेरित होते हैं उससे मोटिवेशन मिलता है और चाहे आदमी एक रुपए से चालू करे एक घंटे से चालू करे एक सर्विस से उसी से आदमी को जो खुशी उससे मिलती है उसके बाद ही लोगों को पता चलता है कि इस काम करने से ये काम करने से हमें कितना आनंद मिलता है और हम भी जो करते हैं हम किसी को फेवर नहीं कर रहे हैं हम अपनी मन की शांति के लिए अपने मन के सुख के सुख लिए कर रहे न्यूज प्राइम का दर्शकों के लिए अगर कोई मैसेज देना चाहते हैं सब अच्छे से रहिए सब एक साथ मिलकर रहिए सबकी मदद करिए और जितना बन सके उतना किसकी मदद करिए अगेन चाहे वो दस रुपए से हो चाहे वो एक घंटे किसी के संग बिताके हो जो होता है पर अगर हम अपने इसको की सेवा भाव ले आए अपने अंदर तो हमारे राष्ट्र का विश्व का बहुत कल्याण होगा अक्सर दमन तो हिमो सिंह का भी जाना छिन जीप सेवा शिप सेवा एवं সেটা এতকা অথবা 1 घंटा जब ये शुरू करूं সেটাই किंतु पहुंचोगे সেই অনন্ত एवं তাতে राज्य देश तथा तो বিশ্বের মঙ্গল হবে যদি মানুষ মানুষের পাশে দাঁড়ায় এমনটাই জানাচ্ছেন সৌরভী ইন্দা ভিডিও জার্নালিস্ট নীলাঞ্জনের সাথে নিউজ প্রাইমের জন্য সঞ্জয় সাহা কলকাতা